दोस्तों ये देखिए हमारी कॉलोनी का काफी अच्छा नजारा। इसमें कॉकटेल और बज्जी साथ में खाना खा रहे हैं और लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं। अगर आपके यहाँ भी ऐसा नजारा देखने को मिलता है तो हमें कमेंट करके बताइए। और आपको हमारे बर्ड्स पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि मैं और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूं। और दोस्तों हमारे चैनल पर बहुत जल्द 500 सब्सक्राइब पूरे होने वाले हैं, तो हमें सब्सक्राइब करें ताकि हमें भी खुशी मिले। तो बाकी की अपडेट के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।